الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلبسين الهالكين شفيعا فصلى الله تعالى عليه وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوامه الملك الحي القيوم وأشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور صدق الله مولانا العظيم وصدق على رسوله النبي الأمين المعين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم سرور دو عالم نے ہر خوشی عطا کر دی سرور دو عالم نے ہر خوشی عطا کر دی بے بسوں کو آقا نے زندگی عطا کر دی دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ اپنے ہاتھوں کو پرچم عباس بنا لیں مچل کر بولے یا رسول اللہ سرور دو عالم نے ہر خوشی عطا کر دی اب بے بسوں کو آقا نے زندگی عطا کر دی اب اس جہاں کا ہر ذرہ ظلمتوں میں ڈوبا تھا اس جہاں کا ہر ذرہ ظلمتوں میں ڈوبا تھا مصطفیٰ کی آمد نے روشنی عطا کر دی مصطفیٰ کی آمد نے روشنی عطا کر دی اور ہم سب کے لاکھ سجدے بھی کام کچھ نہیں آئے ایک حسینی سجدے نے بندگی عطا کر دی سبحان اللہ سجدے نے بندگی عطا کر دی تھوڑا سے بیدار ہو جائیں ایک اچھا ماحول بنائیں ہم اور آپ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل نور میں شریک ہیں اور یہ وہ آقا کی محفل ہے جو آقا صرف مسلمانوں کے نہیں بلکہ پوری کائنات کے لیے سب کے لیے ایسا نہیں صرف مسلمانوں کے نبی ہیں ایسا نہیں رب نے فرمایا وَمَا رُسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اے محبوب ہم نے آپ کو سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے اسی نبی کے نام کی محفل ہے جس میں آپ شرکت کی سعادتیں حاصل کر رہے ہیں الحمدللہ یہ ہمارا وطن جسے ہم محبت کے ساتھ ہندوستان کہتے ہیں بھارت کہتے ہیں انڈیا کہتے ہیں یہ وہ وطن ہے جس وطن کے لیے ہم جان دینے کے لیے تیار رہتے ہیں ایک شعر میں نظر کر رہا ہوں جناب اسلم صاحب کے حوالے سے کہ بھارت کی جمی اور گگن سے پیار ہمیں بھارت کی جمی اور گگن سے پیار ہے جو بڑھائے پیار اس انجمن سے پیار ہے رہی بات وہ لوگ جو آپس میں انتشار و اختلاف پیدا کریں اس لیے ہم اس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں جس نبی کا فرمان اتحاد زندگی اختلاف موت اتحاد زندگی ہے اختلاف موت ہے اب کوئی ہمیں کیا کہے اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں بلکہ شعر سنیں آپ بھارت کی زمین اور گگن سے پیار ہے جو بڑھائے پیار ایسی انجمن سے پیار ہے سو ظلم کیے تم نے ایک آہ نہ کی ہم نے سو ظلم کیے تم نے ایک آہ نہ کی ہم نے وہ ظرف تمہارا تھا یہ ظرف ہمارا زندہ باد جن کا ضمیر مر چکا ہے جن کی آنکھوں میں پردے پڑ چکے ہیں وہ لوگ ہمیں پاکستانی کہہ دیتے ہیں ایک شعر منبر رسول کے پر بیٹھ کر کے علماء کی موجودگی میں اپنا عقیدہ اپنا ایمان بتانا چاہتا ہوں یہی ایمان لکھتے ہیں یہی ایمان پڑھتے ہیں ارے مچل کر بولو سبحان یہی ایمان لکھتے ہیں یہی ایمان پڑھتے ہیں ہمیں کچھ اور مت پڑھواؤ ہم قرآن پڑھتے ہیں یہی ایمان لکھتے ہیں
यही ईमान पढ़ते हैं, हमें कुछ और मत पढ़वाओ, हम कुरान पढ़ते हैं, यहीं के सारे मंजर हैं, यहीं के सारे मौसम हैं, यहीं के सारे मंजर हैं। इस शेर पर स्टेज से नहीं बल्कि मजमे से नारा लगना चाहिए, यहीं के सारे मौसम हैं, यहीं के सारे मंजर हैं, वो अंधे हैं जो इन आंखों में पाकिस्तान पढ़ते हैं। यही ईमान लिखते हैं, यही कुरान पढ़ते हैं, हमें कुछ और मत पढ़वाओ, हम कुरान पढ़ते हैं, यहीं के सारे मंजर हैं, यहीं के सारे मौसम हैं, वंदे हैं जो आंखों में पाकिस्तान पढ़ते हैं। हिंदुस्तान कल भी जिंदाबाद था, आज भी जिंदाबाद है। हिंदुस्तान के हर गली कूचे में नबी की मिलाद है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये भारत इसलिए बड़ा खुशगवार है कि अगर कोई गुलिस्तान सजाया जाए, अगर उसमें सिर्फ गुलाब के फूल लगा दिए जाएं, तो वो गुलिस्तान नहीं होता जब तलक चमेली न हो, जब तलक गुलाब न हो, सुभान अल्लाह, उसमें तमाम तर फूल न लगाए जाए, अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरीके से हमारा मुल्क मुल्क हिंदुस्तान है, सिख भी है, हिंदू भी है, ईसाई भी है, मुस्लिम भी है, जैन भी है, बौद्ध भी है, क्रिश्चियन भी है, अल मुख्तसर तमाम मजाहिब के लोग मिले हुए हैं, तभी ये तो हमारा हिंदुस्तान गुलिस्तान की तरीके से। ये चंद बातें मैंने आपके दरमियान गोश बर आवाज की, अल्हम्दुलिल्लाह ये आपकी समझदारी है कि आप कुर्सियों को पूरी कर रहे हैं, इसलिए इखरे बिखरे क्यों बैठे हो, क्या ये कब्रिस्तान है, आओ जरा समट के बैठो, ये तो अपना हिंदुस्तान अच्छा माहौल बनाए। दोनों हाथों को उठा कर कह दें या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह के नारे से जिसको प्यार है, या रसूल अल्लाह के नारे से जिसको प्यार है, जिसने ये नारा लगाया उसका बेड़ा। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, जश्न मिलादुन्नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये आपकी मोहब्बतें हैं जो आपने मुझे याद किया। मैं आपके गांव का रहने वाला नौशारा का हूँ, फिलहाल मैं कानपुर में कयाम पजीर हूँ, और आप मुझे भी जानते हैं, मेरे वालिद मरहूम मोहम्मद तफजुल हुसैन उर्फ तफौले को भी जानते हैं। अल्लाह ताला मेरे मरहूम वालिद की मगफिरत फरमाए। आज वो होते तो उन्हें और खुशी होती कि आप तमाम लोगों के बीच वो भी मौजूद होते। लेकिन आइए अपने वालिद के लिए दुआ कर लें कि बार इलाहा हमारे वालिद मरहूम की अल्लाह मगफिरत फरमाए। जिनके भी वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह ताला उन सबों के मरहूम वालिदैन की अल्लाह मगफिरत फरमाए। जिनके माँ बाप जिंदा हैं, अल्लाह ताला उनके माँ बाप का साया उनके बच्चों के सरों पर तादीर कायम दायम फरमाए। एक मरतबा पूरा मजमा दिल लगा कर सबसे पहले आका नामदार मदनी ताजदार अम्बिया रसूल के इमाम सारी कायनात के मालिक व मुख्तार रूही फिदा जनाब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की प्यारी प्यारी बारगाह में हदीये दरूद पेश कर लें। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदीना व मौलाना मोहम्मदिन बारिक वसल्लम सलातम व सलामन अलैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुझे मोहतरम हाफिज मुदर्सी साहब ने जो है वक्त पूछा तो आधा घंटे का आपने कहा, इंशाल्लाह मैं अपनी गुफ्तगू को वक्त पर जो है समेटने की कोशिश करूंगा। इसलिए नातिया मुशायरा है, नात कहते हैं नबी की तारीफ को, नात कहते हैं नबी की तारीफ को, हम्द कहते हैं खुदा की तारीफ को, मनकबत कहते हैं औलिया की तारीफ को। आज की ये महफिल जो है, जो पोस्टर लगा है जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर तकरीर व नातिया मुशायरा, आप बयान भी सुनेंगे, उसके बाद में शोरा इस्लाम से नबी की नाते भी सुनेंगे। इसलिए नबी की मिलाद अगर मकसूद ना होती तो इस जमीन का फर्श न बिछाया जाता। सब कुछ मुस्तफ़ा जान रहमत की मिलाद के सदके में। आइए मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत की है, कुरान का छठा पारा है, सूरह मायदा की आयत के कुछ अल्फाज मैंने पढ़े, पूरी आयत नहीं पढ़ ली। देखें आप, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, बहुत तवज्जो के साथ मेरी गुफ्तगू को समाप्त करेंगे। लफ्ज नूर और नेमत पर मैं अपनी गुफ्तगू को समेटने की कोशिश करूंगा। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, रब फरमाता है तहकीक किया मेरी जानिब से नूर। रब ने फरमाया कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर कि मेरी जानिब से आया नूर। ये नूर क्या है,
किस नूर की बात है, ये किस नूर का तस्करा है। अगर इस नूर को समझना है तो आइए चलें हजरत आदम अला नबी यना की बारगाह में। अभी हजरत आदम अलैहि सलाम जन्नत में है, आपका जिस्म तैयार हुआ है, अब रब ने उसमें रूह डाली है। अब आइए कुरान के बाद हदीस कुदसी देखें। अल्लामा इमाम कुस्तलानी अलैहि रहमा मवाहिबुल लदुनिया जिल्द अव्वल सफा नंबर 9 पर एक हदीस कुदसी लिखते हैं, इसी नूर का तस्करा करते हैं, जिस नूर का तस्करा रब ने कुरान में फरमाया है, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, तहकीक क्या आया अल्लाह की जानिब से नूर। ये नूर क्या है, आइए इमाम कुस्तलानी की मवाहिबुल लदुनिया पढ़ते हैं। मैं ये बताता चलूं, ये किताब न बरेलवियों के न देवबंदियों की है, इनका वजूद नहीं था, उससे पहले इमाम कुस्तलानी थे। पर गौर करें, मैं वो हदीस कुदसी वो किताब बताना चाहता हूँ, जिल्द अव्वल है सफा नंबर 9 हो, उस पर एक हदीस कुदसी लिखते हैं, क्या फरमाते हैं कि जब रब तबारक व तआला ने जनाब आदम अला नबीना का पुतला तैयार फरमाया, जब उसमें रब ने रूह डाली तो इरशाद फरमाया, फरा फा रासहु फरा नूर मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फी शरारिकिल अर्श फकाल या रब्बी मा हाजा नूर قال هذا نور النبيك من ذريتك اسمه في السماء احمد وفي الارض محمد صلى الله تعالى عليه وسلم لولا كلما خلقت لفلاك ولا اياك میں سے سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ اگر عربی سمجھ میں نہیں ائے میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں کہ جب رب تبارک و تعالی نے جناب آدم کے پتلے کو تیار فرمایا جسم تیار ہو گیا جب رب نے روح ڈالی ارشاد فرمایا اے آدم اپنے سر کو اوپر اٹھاؤ جب جناب آدم نے اپنے سر کو اوپر اٹھایا فقال یا ربی ما هذا النور عرش کے پردوں میں نور دیکھا فی شرارک العرش عرش کے پردوں میں نور دیکھا فقال یا ربی ما هذا النور عرض کیا مولا یہ نور کس کا ہے عرش کے پردوں میں نور دیکھا इधर قد جاءكم من الله نور को अपने अपने दिल में बसाएं अपने निगाहों के सामने रखें। दूसरी तरफ हदीस कुदसी फी شرارك العرش अर्श के पर्दों में नूर देखा فقال يا ربي ما هذا النور अर्ज किया मौला ये नूर किसका है قال هذا نور النبي का रब ने फरमाया ऐ आदम ये नूर एक नबी का नूर है। सुभान अल्लाह, अरे मचल कर बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। فقال يا ربي ما هذا النور सुभान अल्लाह नूर किसका है, रब ने फरमाया قال هذا نور النبي का ये नूर एक नबी का नूर है من ذريتي का जो तुम्हारी औलाद में से होगा اسمه في السماء احمد आसमानों पर नाम अहमद होगा सुभान अल्लाह बहुत खूब وفي الارض محمد जमीन पर नाम मोहम्मद होगा लौला का लमा खलकतु लिफलाक अगर मुझे इसे पैदा करना ना होता तो मैं फलाक को ना पैदा करता वाला इयाक यहां तक मैं आदम तुम्हें भी ना पैदा करता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सैयदी सरकार आला हजरत की निगाह इस हदीस कुदसी पर पड़ी तो पुकार उठे वो जो न थे तो कुछ न था, बेशक सुभान अल्लाह बहुत खूब, कुछ न था वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की जान है तो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फरिश्ता था न आदम थे न जाहिर था खुदा पहले, बने सारी खुदाई से मोहम्मद मुस्तफा पहले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। قد جاءكم من الله نور तहकीक क्या आया अल्लाह की जानिब से नूर। ये नूर किसने फरमाया, रब ने फरमाया। जनाब आदम ने जब देखा पूछा किसका नूर, रब ने फरमाया नबी का नूर। ये भी फरमाया तुम्हारी औलादों में से, ये भी फरमाया आसमानों पर नाम मोहम्मद, ये भी फरमाया जमीन पर नाम मोहम्मद। सुभान अल्लाह। बताया अभी जनाब हव्वा नहीं है, अभी नस्ले इंसानी का सिलसिला शुरू नहीं हुआ, मेरे नबी का नूर चमक रहा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे नबी का नूर चमक रहा है। आइए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुने। मेरे प्यारे आका फरमाते हैं अव्वलु मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा फरमाया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रब ने अपने नूर से मेरे नूर को पैदा फरमाया, जिसने भेजा उसने भी नूर फरमाया, जो आया जो तशरीफ लाने वाला था उसने भी अव्वलु मा खलक अल्लाह नूरी फरमाया, जिसके घर आका आए सुभान अल्लाह, जिसके आंगन में आए, यानी हजरत आमिना रदियल्लाहु ताला ना फरमाती है खरजा मिन्नी नूर, मुझसे नूर निकला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शाम
जिससे मैंने मुल्क शाम के रोशन महल्लात देखे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। भेजने वाले भी नबी नूर, अरे मचल कर बोलो सुभान अल्लाह। भेजने वाले नबी नूर, आने वाले ने भी फरमाया नूर, जिसके घर आए उसने भी कहा नूर। अब आओ इमाम अहमद रजा फाजले बरेलवी, इमाम अहमद रजा खान का वो कसीदा नूर पढ़ ले कि सुबह तैबा में हुए बट्टा है बाला नूर का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खान साहब इमाम अहमद रजा खान का शेर मचल कर बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसमें तो मैं देख रहा हूँ बहुत से लोग नौशारा के, कितने लोग हाथ उठाए, ये नौशारा की तादाद आप रख दे अपने हाथ नीचे कर लें। अच्छा रौंढा वाले हाथ उठाए, किसकी तादाद अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हम सब एक हैं, हम सब एक हैं। अच्छा इसमें औरी के लोग भी हैं सुभान अल्लाह, पूरे अतराफ के, और एक ये संगम है कह लीजिए, और ये मोहब्बत की माला है, ये इत्तेहाद का एक पैगाम है। बड़ी खुशी हुई कि नौशारा रौंडा, और फिर ये गांव एक ऐसा है कि अगर नौशारा कहीं आप जाइए, कहां से नौशारा से, तो अगर वो जानता तो कहेगा रौंडा नौशारा, दोनों आपस में मिलाकर। अगर कोई रौंडा का हो कहां रौंडा, अच्छा रौंडा नौशारा, जैसे औरी और बिलहारी एक मिला हुआ है, इसी तरीके से हम और आपका गांव रौंडा और नौशारा। अगर कोई सिर्फ नौशारा का जिक्र करे तो सामने वाला खुद कह देता चाहे रौंडा नौशारा। तो इस मोहब्बत और जुलूस भी उठ करके आए आपके गांव, आपने इस्तकबाल किया, आप जुलूस लेके जाएंगे, हम सब आपका इस्तकबाल करते हैं हर मौके पर आपस में मिलके इत्तेहाद। इसलिए इत्तेहाद जिंदगी है, इख्तलाफ मौत है। बेशक बेशक जिंदगी इख्तलाफ मौत है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तेहाद का पैगाम दिया है। हजरत मोहतरम चंद बातें मैंने जिक्र की, एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें फिर मैं शेर पढ़ूं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद इब्न अली वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लतु वसलाम। मैं अर्ज कर रहा था भेजने वाले ने फरमाया नूर, आने वाले ने फरमाया नूर, जिसके घर आए उसने भी फरमाया नूर। अब कसीदे नूर इमाम अहमद रजा खान का पढ़ लें, क्या फरमाया आपने, सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बड़ा नूर का। मैं चाहता हूँ थोड़ा से आपकी सुस्ती कम कर दूं, अभी शोर आएंगे तो आप बहुत मचल और तड़प कर सुभान अल्लाह कहेंगे, उससे पहले मैं चाहता हूँ थोड़ा से आपका जंग में कम कर दूं, और दोनों हाथों को उठाकर सिर्फ आप कहेंगे नूर का, क्या कहेंगे नूर का। कसीदे नूर में पढ़ रहा हूँ, और इमाम अहमद रजा से पहले मैं इसको तजमीन में पढ़ दे रहा हूँ। आया सहने आमना में माह बारा नूर का, कहिए नूर का। आया सहने आमना में माह पारा नूर का, दोनों हाथों को उठाकर कहें आया शायना आमना में माह पारा नूर का। गाती है हुरा ने जन्नत प्यारा नगमा नूर का, कुफर सारा छट गया फैला उजाला नूर का, सुबह तैबा में हुई बट्टा है बड़ा नूर का, सबका लेने नूर का आया है तारा नूर का। बहुत खूब फातिमा खैरुन निसा का सारा कुंबा नूर का, मुर्तजा के लाडले का हर दुलारा नूर का, जो शहीदे करबला वो भी शजरा नूर का, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तो ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। जाअकुम मिनल्लाहि नूर, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, तहकीक क्या आया अल्लाह की जानिब से नूर। हजरत मोहतरम यही वो नूर है, यही वो नूर है जिसे हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से जानते हैं। मेरे आका शरीयत के लिबादे में आए, आखिरी नबी बनकर के आए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले इत्तेहाद मोहब्बत कुव्वत इंसानियत, इंसान तो थे लेकिन इंसानियत ना थी, इंसान थे इंसानियत ना थी। आज लोगों ने नारा लगाया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन कुर्बान जाओ मुस्तफा जान रहमत की जात पर कि विलादत मुस्तफा से पहले लोग अपनी बच्चियों को अपने हाथों से दफन कर दिया करते थे। मेरे मुस्तफा करीम फरमाते हैं बेटियां जहमत नहीं अल्लाह की रहमत है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बेटियां जहमत नहीं अल्लाह की रहमत है। इस नूर के आने से पहले दुनिया की हालत बड़ी खस्ता खराब थी। अगर औरत इंतकाल कर जाता, अगर शौहर किसी का इंतकाल कर जाता तो उसकी औरत को भी बाद मर्तबा उसी के चिता के साथ जला दिया जाता। ये हिस्ट्री है, ये तारीख है, जिसका शौहर मर जाता उस औरत की कोई इज्जत ना थी। मगर कुर्बान जाओ मेरे मुस्तफा की जात पर, इसी को तो सीरतुन नबी कहते हैं। 40 साल की उम्र शरीफ हजरत खतीजा की है जो बेवा है, मेरे नबी के
की उम्र शरीफ 25 साल की है, एक बेवा औरत को सीने से लगा करके मेरे मुस्तफा करीम ने दुनिया को जहन दे दिया। ये बेवा औरत जहमत नहीं, अल्लाह की रहमत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह की रहमत है। औरतों का मकाम मेरे मुस्तफा ने दिया, सुभान अल्लाह। बेटियों का मकाम मेरे मुस्तफा ने बताया। मेरे आका फरमाते जिसकी दो बेटियां हों उनको अच्छी तालीम और तरबियत से आरास्ता करें और उन्हें उनके घर रुखसत कर दे, निकाह कर दे, वो जन्नत में ऐसे होगा जैसे आपस में दो उंगलियां मिली हैं। कह दो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज लोगों ने नारा दिया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, मेरे मुस्तफा ने 1400 साल पहले नारा दिया। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बल्कि अमल करके दिखाया है तालीम और तरबियत। और मेरे नबी पर सबसे पहली जो आयत नाजिल हुई वो इकरा, पढ़ो सुभान अल्लाह। तालीम के ताल्लुक से हजरात मोहतरम वक्त हो रहा है, मैं अपनी गुफ्तगू को समेटूंगा। मैं कश्मकश में था कहाँ से शुरू करूंगा कहाँ से मुकम्मल करूंगा। मैंने सोचा था आज पहली मर्तबा मौका मिला, इंशाल्लाह बहुत कुछ मैं आपके सामने बयान करने की कोशिश करूंगा, लेकिन जो है मैसेज आया कि अभी और बयान और उसके बाद में नातिया शायरी का मामला है, लिहाजा मैं अपनी गुफ्तगू को समेटूंगा, बहुत जल्दी कोशिश करूंगा। बस चंद बातें सीरतुन्नबी के ताल्लुक से। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप दीवाने हो, नबी के नाम की महफिल आपने सजाया है जिसे मिलादुन नबी कहते हैं। मिलाद कहते हैं पैदाइश को, मिलादुन नबी नबी की पैदाइश, और नबी की पैदाइश के मौके पर इस महफिल का अहतमाम किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नी हनफी हैं, हमारा अकीदा है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है, और हम सुन्नी हजरात मिलादुन नबी का जलसा करके शिर्क की खेतियां जलाते हैं, शिर को कुफर की जड़ें उखाड़ते हैं, मिलाद करके जमाने को मैसेज देते हैं कि हम मुस्तफा जाने रहमत को खालिक नहीं मखलूक मानते हैं, राजिक नहीं मरजूक मानते हैं, माबूद नहीं आबिद मानते हैं। अगर हम मुस्तफा को खालिक मानते तो कभी मुस्तफा का मिलाद ना पढ़ते, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कभी मुस्तफा का मिलाद ना पढ़ते। खालिक रब है, खालिक रब है, मखलूक मुस्तफा है, माबूद अल्लाह है, आबिद मुस्तफा है, समझ रहे हैं आप, राजिक अल्लाह है, मरजूक मुस्तफा है। तो जो खालिक होता है उसका मिलाद नहीं होता है, जो मखलूक होता है उसकी मिलाद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो हम मिलादुन नबी का जलसा करके हम शिर्क कुफ्र की खेतियां उजाड़ते हैं। ये बिदात नहीं है, ये शिर्क नहीं है, बल्कि नबी की मिलाद ना होती तो कुछ ना होता। वा अम्मा बिनिमति रब्बिका फहद्दिस, रब फरमाता है मेरी नेमत के खूब चर्चे करो। जब हमने नेमतों को शुमार किया तो दुनिया की सारी नेमतें एक तरफ है, मालो दौलत हो, इज्जत व शोहरत हो, सब कुछ एक तरफ हो, अगर मुस्तफ़ा न आते तो कुछ ना मिलता, ना जान होती तो ना माल होता, न ईमान मिलता ना कुरान मिलता, बल्कि यूं कहिए ना रहमान मिलता। जो कुछ मिला सब मुस्तफ़ा जाने रहमत के सत्ते में मिला। और अब ने फरमाया मेरी नेमत का चर्चा करो तो सबसे बड़ी जो नेमत है वो किसी और की नहीं बल्कि मुस्तफा की आमद है। बोलो है कि नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अहले गांव रौंडा का भी अकीदा है, ये नेमते मुस्तफा ही के वजह से आज मिलाद का एहतमाम है, पूरे गांव को सजा दिया। कह दो सुभान अल्लाह। किस लिए? कोई नेता नगरी, कोई सियासतबाजी नहीं, कोई इलेक्शन का दौर नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ नबी की मोहब्बत में, नबी की मिलाद के वसीले से इस गांव को सजाया गया कि हम अपने मुस्तफा करीम की विलादत बासआदत की खुशी मना रहे। मनाना चाहिए, सरवर कहूँ कि मालिको, मौला कहूँ तुझे, भागे खलील का गुले जैबा कहूँ तुझे, लेकिन रजा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंद खल्क का मौला कहूँ तुझे। हजरात मोहतरम दिलजोई के साथ, मोहब्बत के साथ, इत्तेहाद के साथ जिंदगी गुजारिए, नमाजों की पाबंदियाँ करिए, रिस्क हलाल खाइए कमाइए, बेईमानी और तमाम तर खुराफात से बचते हुए जिस तरीके से आज आपने नबी की महफिल का एहतमाम किया है इसी तरीके से अपने गांव की मस्जिदों को आबाद करें, आपस में इत्तेहाद और मोहब्बत के साथ जिंदगी गुजारें। इंशाअल्लाह ताला फिर कभी मौका मिलेगा तो मैं अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करूंगा। मैं कहाँ से शुरू करता कहाँ से मुकम्मल करता, मेरा जहन जो है इसी कशमकश में था कि मेरा वक्त भी पूरा हो चुका है, बहुत से मेहमान आए हैं, आप उन्हें समाप्त करेंगे इंशाअल्लाह, फिर रात आएगी, फिर बात होगी, रब ने चाहा तो
मुस्तफ़ा की मिलाद होगी। ये बारह न होती तो कुछ भी ना होता, मोहम्मद न होते तो कुछ भी ना होता। दो आलम की हस्ती बसी जिनके सदके, वली जिनके सदके, नबी जिनके सदके। ये बारह न होती तो कुछ भी ना होता, मोहम्मद न होते तो कुछ भी ना होता। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बि वातूबु इलैह वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम।